नमस्कार, पाटिल इलेक्ट्रिकल्स में आप सभी का फिर से एक स्वागत है। मैं यहाँ पर आया था तो मुझे लगा कि ये वीडियो बनाऊँ। पहले ये जो बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही टेक्निकल नॉलेज है और मुझे ऐसा लगता है कि ये मैं बात आपको बताऊँ तो आप सुन सकते हो। यहाँ पर एक आवाज़ आ रही है, ये जो हाई एक्सटेंशन तार है इसमें से एक आवाज़ आ रही है। आपने इस प्लेट पे देखा होगा कि 4 लाख वोल्ट है, तो ये 4 लाख वोल्ट है, ये हाई एक्सटेंशन तार है। इसमें से ये जो बिजली का प्रवाह ये गुजर रहा है। जिस वक्त ये बिजली का प्रवाह हाई वोल्टेज में कन्वर्ट होकर यहाँ से गुजरता है उस वक्त हवा जो है वो इंसुलेटर का काम करती है। लेकिन जब वो वोल्ट बढ़ जाता है तो हवा जो है इंसुलेशन का काम नहीं करती है। उस वक्त उन दोनों में टकराव होता है और टकराव होने के कारण ये आवाज़ आती है। इसे कहते हैं कोरोना। ये वो वाला कोरोना नहीं है, ये इलेक्ट्रिक कोरोना है। ठीक है, तो यहाँ से बारिश के वक्त गुजर रहे होगे, आपका मोबाइल होगा, कोई भी चीज़ होगी तो यहाँ से सावधानी से गुजरिए। इसके नीचे जानवर, इंसान या कोई भी बारिश के दिनों में इन दिनों में खड़े ना रहे, क्योंकि ये यहाँ से बाधित है तो ये इंसान की जान भी ले सकता है। तो इससे सावधान रहिए। देख सकते हो अब आवाज़ आ रही है।